हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीरू कुमार और आप देख रहे हैं विजन एडल चैनल। और ये है एक्टिवा 125 जिसका टायर अभी पंचर बनाने पर भी नहीं बन रहा। और उससे अच्छा हम ट्यूब डालें, तो ट्यूब डालने पे भी कोई ऐसा ही रहेगा। तो अब हम टायर नया डलवाने जा रहे हैं। तो अपने माइंड के विजन के एरिया को बढ़ाते हुए लेट्स स्टार्ट। You're a superhero. फ्रेंड्स, अभी हमने ये टायर पसंद किया है। ये टायर MRF ब्रांड का है जो ज़ेपर C1 के नाम से आता है। और ये देखिए इसकी पैटर्न। और ये टायर 46 वीक और 25 ईयर का है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है इसकी पैटर्न और इसकी साइज़ 90-100-10 है। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा टायर है। तो फ्रेंड्स, अभी हम ये टायर फिट करवाएंगे। फ्रेंड्स, ये वाला नट है, इससे टायर फिट हो जाएगा। और काफ़ी ये जंग लग चुका है, तो अभी काम चल जाएगा। तो अब ऐसे फिट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये बिल है। टायर हमें 1500 का आया है और साथ ही 6 साल की ग्रिप मैन्युफैक्चर वारंटी। देखिए फ्रेंड्स, ये टायर कुछ ऐसा लग रहा है। सो फ्रेंड्स, ये था वीडियो न्यू टायर इंस्टॉलेशन का। तो मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।